हाय फ्रेंड्स मु बिपिन स्वागत करछि आपण मानकर अति प्रिय यूट्यूब चैनल डायमंड बिपिन क्रिएशन रे। फ्रेंड्स हम आज आसीचु शरणकुल निकटस्थ सिमिलझर वाटरफॉल देखिबा पई। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। केमिति इथरे गाधौछन समस्त मजा नेउछंती झरणार पानी रे आपण देखंतु टिके। ए वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु निश्चय भलो लागिवो एवं टोटाल झरणार जेठू पहाड़ी उपरू से भाग तल भाग पर्यंत टोटाल आपने वीडियो माध्यम देखि परिबे। देखो मो ऊपर को डेया को चेष्टा करथली किंतु गोड़ खसी आस्तला प्रथम। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। आपण देखिबे वीडियो रे शेष पर्यंत देखंतु देखिबे कि भलिया जने भाई पत्थर रे सिगुली रे गोड़ खसी माने केमती पड़ी जाइछंती आपण देखिए। एडा को प्रथम रो हमें झलक देखिथिली। जदि आपण बुलिया को ई जगह को आसिया को चाहुछंती ताहले नयागढ़ पर शरणकुल पर शिखरपुर एमिति हेकी आपण आसीबे। शिखरपुर ठारू मात्र 13 किलोमीटर दूर। बहुत दूर मध्य पर्यटक मैंने आसती भोजीभात करके झरणा पानी रे गाधोई उपभोग करके जाती घर को। देखो भाई की स्टाइल ओ देखो भाई केमती पड़ुछन देखो। मजा टी अलग से पड़ार मजा टी अलग। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। Please subscribe my channel. Please subscribe my channel.